काज इसे ये तो सेल है, एंड्रॉक का सेल है, इसको नया देना पड़ेगा, इसको देना पड़ेगा। ये अच्छा से खराब हो गया, आप लोग देख सकते हैं इधर देख सकते हैं, देख लिया ऐसा ऐसा करके खोल जाता है एंड्रॉक का। पहले बार देखा हम लोग, आप लोग कमेंट में बताना ये। देख लीजिए कितना अच्छा माल है ये। इसको तो मानकी में खोलना पड़ेगा, खोल रहा हूँ अभी। अच्छा है, बहुत बहुत अच्छा है, और जोर से खोलना पड़ेगा, और जोर। नजर करिए नया डाल रहा हूँ अभी अभी नया डाल रहा हूँ। एक पीछे अभी है, इसमें हम लोग के कर रहे हैं, आप लोग देख लीजिए। मेरा जो चैनल है ना, नया चैनल है, आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक में फॉलो कीजिए। थोड़ा सा अच्छा लगेगा तो लाइक भी जरूर करना, ठीक है। इतना काम करो। पूरा खराब हो गया था इसमें अभी नहीं है, इसमें स्टार्ट करेगा तो ये वाला घुरेगा, ये वाला नहीं घुरेगा, चक्का नहीं घुरेगा। इसमें ये वाला चाहिए, ये वाला चाहिए। अभी हम लोग फिटिंग कर रहे हो, आप लोग देख लीजिए।